अब इसकी साइन देखो आप लोग, जबकि अभी इसमें ग्रीस वगैरह सब कुछ लगा हुआ है, वरना इतनी मस्त ये दूर से चमक रही है एकदम गोल्डन। तो सोचो अगर आपके पास गोल्डन आईफोन हो। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल टेक बाइकर। कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे, बिल्कुल सेफ होंगे। आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन होने वाली। भाई आप सभी को एक चीज़ पता है कि पल्सर N160 की चैन से काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रहा है, और जो पुराने वाले हैं, मतलब जब नई नई बाइक लॉन्च हुई थी तब खरीदा था, तो उनको तो भाई वो परेशान हो चुके। मान के चलो 100 बाइकें बिकी होंगी तो 60 या 70 में तो चैन साउंड आ ही रहा होगा। कुछ भी कर लो, आप कुछ दिनों के लिए चैन साउंड कम कर सकते हो, लेकिन उसको ख़त्म नहीं कर सकते हो। और अगर आप फिर से बजाज वाली ही चैन डलवाओगे जो आती कंपनी के साथ, तो हो सकता है कि वो चैन साउंड आपका आगे भी आता रहे। तो मुझे लगता है कि काफ़ी ऐसे लोग होंगे जिन्होंने 1.5 साल पहले या 2 साल पहले N160 ली होगी। अब चैन चेंज कराने का टाइम आ चुका है। चैन के ऊपर मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ। मैंने रोल ऑन की ब्रास वाली चैन लगाई थी, तो उसमें मैंने सोचा चैन काफ़ी अच्छे से वर्क कर रही, टॉप स्पीड भी बढ़ चुकी थी। प्लीज़ वो वीडियो जाके चेक कर लेना, काफ़ी अच्छी वीडियो है। टॉप स्पीड भी बाइक की इंक्रीज़ हो गई थी। माइलेज टेस्ट नहीं किया, तो माइलेज का मुझे नहीं पता कि वो चैन लगाने की वजह से माइलेज कम हुआ है कि नहीं। बट एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी कि भाई पैसे तो खर्च कर दिए, लेकिन चैन साउंड गायब हुआ है कि नहीं, तो वो हम इस वीडियो में टेस्ट करेंगे, जिससे आप लोगों को अच्छे से आइडिया लग जाए। क्योंकि भाई मान लो देखो, मेरे में तो लगा है, मैं उतार नहीं सकता हूँ, लेकिन आपको पैसे खर्च करने हैं तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि भैया ऐसा ना हो कि आप पैसे खर्च कर दो और चैन साउंड इसमें भी आता रहे, तो कोई मज़ा नहीं आएगा, वेस्ट ऑफ मनी हो जाएगा। और मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरी वजह से आपके पैसे ख़राब हो। तो इसी वीडियो में हम अच्छे से चैन साउंड टेस्ट करेंगे। एक बार आप रोड देख लो, और ये रोड इसलिए दिखा रहा हूँ ना, मेरी पुरानी वीडियो देखना आप, इसी पे मैंने अपनी N160 को चलाया था, इसी रोड पे, और खट खट आवाज़ आती थी। अब देखो कुछ लोग क्या होता है ना, जो नॉर्मल चैन साउंड आता है उसको भी समझते हैं कि भाई ये तो बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, पर देखो हल्का फुल्का भाई चैन साउंड आएगा। पहले क्या होता था कि गड्ढे या कहीं हल्की सी भी जगह में जाती थी तो खट से आवाज़ आती थी, कुछ लड़ने की आवाज़ आती थी। वो चेक करना है कि वो आ रही कि नहीं। नॉर्मल तो एक चैन साउंड तो हर बाइक में आएगा भाई, चैन है, लोहा है, तो आवाज़ तो करेगा ही, आपस में टच होगा तो वो नॉर्मल है। खट खट नहीं करना चाहिए, वो बहुत ही ज़्यादा गंदा लगता है। एक बार आपको मैं चैन चेक करा देता हूँ, चैन चेक करा देना। और ये चैन देखना भाई, जब मैंने नई लगाई थी ना तब नहीं चमक रही थी इतनी। अब इसकी साइन देखो आप लोग, जबकि अभी इसमें ग्रीस वगैरह सब कुछ लगा हुआ है, वरना इतनी मस्त ये दूर से चमक रही है एकदम गोल्डन। तो सोचो अगर आपके पास गोल्डन आईफोन हो, आपने गले में गोल्डन चैन पहन रखी हो, बाइक में आपकी ये गोल्डन चैन भी लगी हो, तो कॉम्बिनेशन कैसा बनेगा? मेरे हिसाब से तो कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा बन जाएगा, एकदम भौकाली सा। जोक्स अपार्ट, अब चलो बिना किसी देरी के बाइक पे बैठते हैं। अपने भाई से बोल दूंगा वो पीछे फ़ोन पकड़ लेगा और चैन के पास ही रखेगा फ़ोन, जिससे माइक से, फ़ोन के माइक से आवाज़ अच्छे से आ जाए। और एक्सटर्नल माइक यूज़ नहीं करेंगे, फ़ोन का माइक यूज़ करेंगे, वो ज़्यादा अच्छे से साउंड कैच करता है। ये थोड़ा सा बैकग्राउंड नॉइज़ वो सब ख़त्म कर देता है। तो जल्दी से बाइक पे बैठते हैं, टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर भी करना, और मेरे नए वाले इंस्टा को भाई वो कर लो, क्या कहते हैं उसको, फॉलो कर लो, ऑटोटेक 99911। उसमें क्या है ना कि बाइक से रिलेटेड, कार से रिलेटेड ही वीडियो डालूंगा, मतलब फ़ोटो फाटो कुछ नहीं, काम की चीज़ें उस पर आएंगी। इसलिए मैंने नया अकाउंट बनाया कि केवल काम की चीज़ें पोस्ट हों, जिससे आप लोग को हेल्प मिले। देखो आवाज़ आप लोगों ने सुन ली। एक बार ना आपको रोड दिखा देता हूँ, एक बार फिर से आप लोग रोड देख लो। वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, लेकिन चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। एक तो ये उबड़ खाबड़ रोड है, ठीक, और यही नहीं है, यहाँ पे देखो ऐसे वाले गड्ढे, इन गड्ढों में पहले बहुत साउंड आती थी। ये देखो यहाँ पे भी ऊपर नीचे है, थोड़ा रोड गंदी है भाई, ये थोड़ा सा आप लोग उसे इग्नोर करें। देखो ये ऊपर नीचे है, पहले इसी ऊपर नीचे पे आवाज़ आती थी, देख लो ये सब ऊपर नीचे है। मैं आपको जानबूझ के रोड भी चेक करा दे रहा हूँ, और एक बार फिर से एक चक्कर लगा लूँगा। ये देखो यहाँ पे इस पे खट्टे से पहले खूब तेज चैन आवाज़ करती थी, ठीक। आप लोगों ने रोड देख ली, आई होप वीडियो शायद अनकट ना हो। तो एक बार फिर से हम मोड़ते हैं, और एक बार फिर से, अभी जबकि मेरी ये नई वाली चैन है ना, थोड़ी सी ढीली है, हमने अभी उतना टाइट नहीं कराया था। एक बार आप चैन स्टार्ट कर दो, चैन के पास ले जाओ। स्टार्ट
भाई देखो आवाज़ अभी मुझे पता नहीं है क्योंकि फ़ोन चैन के पास लगा था। अगर कुछ भी थोड़ी बहुत भी खिटपिट आ रही होगी ना तो कैच कर लिया होगा। अब एक लास्ट राउंड ट्राई करते हैं, ठीक है? एक बार फिर से वहीं लगा दो, लास्ट राउंड। सो भाई आप लोगों ने सुन लिया। मैंने तो जहाँ तक वीडियो देखी मुझे तो कोई वैसा साउंड नहीं आया जो पहले खट खट खूब तेज करता था। नॉर्मल चैन साउंड वो तो आएगा ही, और जबकि चैन भी ढीली है। अभी एक बार चैन ढीली आपको चेक करा देता हूँ, वरना भाई कुछ लोग बोलेंगे झूठ बोल रहे हो। ये देखो, ये देखो, ये चैन अभी ढीली है, देखो। तो चैन अभी ढीली है तब ऐसा है, वरना मेरे हिसाब से तो सही है। अगर आप चेंज कराने का समय आ गया, ये नहीं बोलूँगा कि तुरंत ही जाओ चेंज करा लो। अगर आपकी चैन कट चुकी है, चेंज कराने का टाइम आ चुका है, तो मेरे हिसाब से ये रोलन वाली डलवा लो। RS की है, कैसे लगानी है वीडियो बना रखी है, चेक कर लेना। आपको सही लगे तो बिल्कुल डलवा सकते हो, मेरे हिसाब से तो सही है। और अपनी RTR में भी पैसे वैसे आ गए कभी तो यही चीज़ डलवाऊँगा। भाई काफ़ी लोग मुझसे पूछे थे अपसाइड डाउन के लिए, उनको क्लियर कर दूँ। भाई देखो अपसाइड डाउन इसलिए नहीं लग रहा भाई, और भी आप लोग काफ़ी मॉडिफिकेशन मुझे बताते हो, बट बजट भी तो होना चाहिए भाई। वीडियोस पे आप लोग व्यूज़ देख रहे हो, कुछ खास नहीं आ रहे, व्यूज़ आ नहीं रहे तो पैसे नहीं आ रहे। अब डोनेशन के लिए बोला था तो केवल 1 या 2 भाई लोगों ने बस 40 रुपये भेजे थे। 40 रुपये बहुत बड़ा अमाउंट है, बट केवल 1-2 लोगों ने भेजे थे। उससे कोई आपको भी पता कितनी ही हेल्प हो जाएगी। इस वजह से नहीं आ रहा अपसाइड डाउन, क्योंकि भाई अप्रॉक्स पूरी अपसाइड डाउन की बात करूँ ना 10,000 से ऊपर का खर्चा है। अब इतना भाई मेरा बजट है नहीं। हाँ, जैसे ही बजट होगा 110% आपको इस बाइक में अपसाइड डाउन देखने को मिल जाएगा। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो पे लाइक करना, कमेंट करना, वीडियो को दबा के शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, कीप लविंग एंड कीप सपोर्टिंग गाइस।